डक को किस तरह मार रहे हैं देखा जाए। बाकी ये सब नहीं किया जाता है गाइस, बहुत पाप पड़ता है। अच्छा बहुत अच्छा, वो गिर गई भाई। अरे भाई वो गिर गई है, ये जा रहा है बंदा पकड़ने उसको। अच्छा भाई लाइक कर देना भाई, सब्सक्राइब भी कर देना चैनल को भाई प्लीज़ भाई, मेहनत कर रहे हैं। देखा जाए अब क्या कर रहा है ये। और उसको उठा लिया, पानी में फेंक दिया भाई। ओ गाइस पानी में फेंक कर उसको उठा लिया हाथ में। बहुत छोटा हरामी है ये तो। देखा तो